ये मेरे पास लोइड आया था, इसका बोर्ड ख़राब था, इसका बोर्ड मैंने रिप्लेस कर दिया पूरा। ये इसकी सप्लाई है, ये इसका है। इसका बाकी सब सामान सारा ओके था। बोर्ड में दिक्कत थी, किसी ने बहुत छेड़ा हुआ था बोर्ड किसी का। अब ये ओके हो गया फाइनल, ये चल गया है लोइड। ये 42 है लोइड, अब ये ओके है फाइनल। लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट कीजिएगा। किसी भाई को एलईडी एलसीडी स्मार्ट टीवी रिपेयर करवाना तो कॉल कीजिएगा। थैंक यू, धन्यवाद। अब ये लोइड बिल्कुल ओके है, फाइनल ओके। किसी ने इसका बोर्ड में बहुत प्रॉब्लम कर रखी थी, पर ये बोर्ड मैंने रिप्लेस ही करा, मेरे पे एक और पड़ा था।